अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? तबीयत सी है? ठीक है। ये बारिश की वजह को गंदम ढह गई सारी, उन्हें कटाई शुरू कर दी थी से वल को कट्ठा करे सूँ, कट्ठा करते वाल गए सूँ वल तो पूरा वीडियो को देखने कितनी मन सारी गंदम थी है, कितनी मन सारी गंदम नहीं थी। अस शेयर करे सूँ। मेरे चैनल का नाम है शायद विलेज व्लॉग। जै दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़े को रिक्वेस्ट है तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। ये अगू जो देखो मैं दिखे ना, ये बारिश की वजह को कितना कणक पक्की खड़ी है, ढह गई है। इन्हें को दी कटाई की थी, हम खैर नाल कटाई थी गई है। इदो कमांदरा दा पे देखो माशाल्लाह। ये हम कटाई थी गई है। हम एक ढेर चाहिए वेंदे हैं, ये गहने पे ये हम पता लग सी कितनी मन गंदम थी है, कितनी मन नहीं थी। तो वीडियो पूरा देखो, इंशाल्लाह तो बहुत ज़्यादा मज़ा आसी। बड़ी बेहतरीन वीडियो है।